Hello everyone, my name is Vidhi Mathur. I'm a management teacher. Today I am taking the class of class 12 business study and we are on the chapter 1 nature and significance of management. In my previous class I explained you about the modern concept of management, what is effectiveness and what is efficiently, difference between effectiveness and efficiently. You can see my previous video also. In this class I explained you about the concept of management. There are two concepts of management. First is traditional concept of management, and second is modern concept of management. Traditional concept of management is the art of getting things done through others. It's mean जो पहले बिजनेस कंसेप्ट था वो सेलर मार्केट पे था, डिपेंड करता था. सेलर ने जो मार्केट में वो सेल करी वो उसी की अकॉर्डिंग वो सेल कर सकता है. वो बायर का नीड टू फुलफिल नहीं करेगा. वो अपने मार्केट जो गुड्स प्रोड्यूस करी जा रही है, इफ इट मीन अगर बिजनेस में 1000 गुड्स प्रोड्यूस हो रही हैं तो 1000 में से सेलर ने 500 बुक सेल कर दी, जो रिमेनिंग बच गई 500 वो वेस्टेज. इसका मतलब था कि ट्रेडिशनल कंसेप्ट में हम सिर्फ सेलर के नीड को फॉलो करते थे और उसके थ्रू हम बुक सेल करते थे. बट इन मॉडर्न कंसेप्ट मैनेजमेंट the process of to get the thing done with the aim of achieving goals effectively and efficiently. जो आज का बिजनेस है वो इस दो पॉइंट पे डिपेंड करता है. फर्स्ट effectively and efficiently. Effectively means doing the task on time and efficiently mean doing the task in optimum use of resources, mean at minimum cost. तो इन दो पॉइंट का मीनिंग मैं पहले बता चुकी हूँ आपको. तो मॉडर्न कंसेप्ट इसी पे डिपेंड करता था कि हम जो बिजनेस कर रहे हैं वो बायर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से फॉलो करें. जो बायर्स के नीड्स हैं उसको हम पहले फुलफिल करें और उसी गुड्स को हम प्रोड्यूस करें. आप जानते हैं टुडे मार्केट जो है वो परफेक्ट कॉम्पिटिटिव मार्केट है. वहाँ बहुत सारे बायर्स हैं, बहुत सारे सेलर हैं. तो जो हमारा मॉडर्न कस्टमर मैनेजमेंट है वो इसी एम से है कि हम अपने अचीव को जो गोल्स हैं उसको अचीव करें बाय मीन इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली. सो इट्स क्लियर. ट्रेडिशनल कस्टमर मैनेजमेंट पहले मार्केट चलता था, इसमें सिर्फ सेलर की नीड्स को फॉलो करते थे, हम मार्केट से करते थे. पुराने टाइम पे आर्ट ऑफ गेटिंग का मीनिंग क्या था? आर्ट ऑफ गेटिंग थिंग others. And modern concept defined as the process to get the thing done with the aim of achieving goals and effectively and efficiently. Now, the feature of management is a goal-oriented process. Is a process. Second point is management is pervasive, is multidimensional, is a continuous process, is a group activities, dynamic function, intangible. Now, I explain you that point. First is management is a goal-oriented process. Management is always aimed at achieving the goal, achieving the organizational objective. आप जानते हैं कि मैनेजमेंट का मेन फोकस क्या है? जो हमारे ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स हैं उसको फुलफिल करें. मींस टू सर्वाइव टू ग्रोथ. ये हमारा जो मेन ऑब्जेक्टिव है मैनेजमेंट के वो हमें पहले फुलफिल करना जरूरी है. फंक्शन एंड मैनेजमेंट of management lead to achievement of organization objective. For example, if the objective of company is to sell 1000 computers, then manager will plan to the course of action, motivate all employees, and organize all the resources to keep in mind the main target of selling the product is 1000 computer. इसका मतलब ये हुआ कि पहले जो बिजनेस करते हैं, जो हम बिजनेस कर रहे हैं उसका मेन मोटिव क्या है कि हम अपने ऑर्गेनाइजेशन गोल को अचीव करें. एग्जाम्पल में आपको समझाया गया है कि अगर किसी हमारा ऑब्जेक्टिव कंपनी का ऑब्जेक्टिव है 1000 यूनिट कंप्यूटर्स को सेल करना, तो उसका फोकस क्या रहेगा? मेन वो पहले प्लानिंग करेगा. हम जानते हैं कि मैनेजमेंट एक फोकस ऑन these points. First is planning, then is organizing, then is staffing, then is directing, and then is controlling. तो पहले हमने प्लान किया कि हमें 1000 यूनिट को सेल करना है. तो हमारा मेन फोकस क्या है ऑर्गेनाइजेशन का कि हमें इस 1000 जो कंप्यूटर्स हैं वो हमारा टारगेट है, उसको हमने अचीव सेल करना है. कैसे अचीव करेंगे? हम अपने पहले हम प्लानिंग करेंगे उसके लिए, फिर हम उसके लिए ऑर्गेनाइज वे में उसको इस तरह से ऑर्गेनाइज करना है उस प्लान को. देन हम स्टाफिंग करेंगे, हम अपने एम्प्लॉय हायर करेंगे, उनको मोटिवेट करेंगे, फिर देन वी कैन सेल अ प्रोडक्ट इन अ बेटर मैनर. सेकंड पॉइंट इज मैनेजमेंट इज परवेसिव. इस मीन की मैनेजमेंट एक यूनिवर्सल फिनोमिना है. मैनेजमेंट हर जगह है. आप देखते हैं मैनेजमेंट आपके घर में भी है, मैनेजमेंट स्कूल में भी है, मैनेजमेंट ऑफिस में है. सिर्फ बिजनेस मैनेजमेंट नहीं है. द यूज ऑफ मैनेजमेंट नॉट रिस्ट्रिक्टेड टू बिजनेस ओनली, फर्म ओनली. इसका मीनिंग कि मैनेजमेंट का सिर्फ जो यूज है वो सिर्फ बिजनेस फर्म में नहीं है बल्कि होल में मैनेजमेंट है. आप जानते हैं कि आपके हाउस में भी, घर में भी मैनेजमेंट चलता है. आप अपने घर में ही देख लीजिए
आप अगर प्रॉपर्ली मैनेजमेंट के थ्रू करेंगे तो वो चीज में आप सक्सेस पाएंगे। प्रॉफिट मेकिंग, द यूज ऑफ मैनेजमेंट इज नॉट रिस्ट्रिक्टेड टू बिजनेस फर्म ओनली, इज एप्लीकेबल इन प्रॉफिट मेकिंग, नॉन प्रॉफिट मेकिंग, चाहे वो ऑर्गेनाइजेशन प्रॉफिट मेकिंग हो या नॉन प्रॉफिट मेकिंग हो, बिजनेस हो या नॉन बिजनेस फर्म हो। इवन इन हॉस्पिटल, स्कूल, क्लब एंड हाउसेस हैज टू बी मैनेज प्रॉपर्ली। फॉर एग्जांपल, अगर आपकी मदर, आप देखते हैं किस तरह से वो अपने हाउस को मैनेज करती है, आपके घर को आप जानते हैं, अगर वो मदर के बाहर चली जाए तो किस तरह से मिसमैनेजमेंट होता है घर का सारा, कि हर चीज प्रॉपर टाइम पे नहीं हो पाती, तो इसकी भी मैनेजमेंट है। तो मैनेजमेंट ये क्या है? मैनेजमेंट इज अ परवेसिव फिनोमिना, इज अ यूनिवर्सल फिनोमिना, जो हर जगह फॉलो करता है। अगर मैनेजमेंट से आप फॉलो नहीं करोगे तो आप सक्सेस नहीं पाओगे, आप अपने गोल्स को अचीव नहीं कर सकते। थर्ड पॉइंट इज मैनेजमेंट इज मल्टी डायमेंशनल। मैनेजमेंट मल्टी डायमेंशनल है, मतलब उसकी जो डायमेंशन है वो हर जगह फैले हुई है। फर्स्ट, मैनेजमेंट इज मल्टी डायमेंशनल। Management does not mean one single activity. Management तो single activity नहीं है. It includes the main activity like work, for the work, जो आपका वर्किंग एनवायरनमेंट है वो बेटर होना चाहिए। पीपल, जो आपके जो स्टाफ, जो मेंबर्स हैं, जो आपके ऑर्गेनाइजेशन में वर्क कर रहे हैं, आपको उनको ध्यान में रखते हुए वर्क करना है, उनकी हर ध्यान से प्रोटेक्ट करते हुए वर्क करना है, उनको मोटिवेट करना है, तभी आप अपने गोल्स को अचीव कर सकते हैं। मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशन, अपने ऑपरेशन वर्क, फॉर एग्जाम्पल मैनेजमेंट ऑपरेशन वर्क में भी मैनेजमेंट आपको फॉलो करना है। मैनेजमेंट आपको डायनेमिक फंक्शन है, चेंज होते रहना है। मैनेजमेंट एक मल्टी डायमेंशनल टास्क है मैनेजमेंट, इसमें हमें एक्सटर्नल एनवायरनमेंट को भी ध्यान में रखते हुए, दोनों मैनेजमेंट को ध्यान में रखते हुए अपना वर्क प्रोसेस करना है। मैनेजमेंट इज कंटिन्यूअस प्रोसेस, मैनेजमेंट इज कंटिन्यूअस नेवर एंडिंग प्रोसेस, ऑल द फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट आर परफॉर्म कंटिन्यूअसली। फॉर एग्जांपल, मैं बता चुकी पहले आपको, पहले प्लानिंग होगी, फिर ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग एंड कंट्रोलिंग manager all the time. Sometimes they are doing the planning, then staffing, organizing, etc. This is wrong. हम जो सीरीज है मैनेजमेंट की वो क्या है? फर्स्ट प्लानिंग, देन ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग एंड कंट्रोलिंग। पहले हम प्लान करेंगे ऑर्गेनाइजेशन में, पहले हम अपनी एक्टिविटीज प्लान करेंगे कि हमें क्या चीज, हमें अपने ऑर्गेनाइज, हमें अपनी प्लानिंग पहले जरूरी है कि हम अपने बिजनेस को कैसे अपने अपने गोल्स को अचीव करें, देन हम उसको ऑर्गेनाइज करेंगे। स्टाफिंग मीन हायरिंग अ एम्प्लॉयज, जब एम्प्लॉय हायर हो जाएंगे तो हम उनको डायरेक्शन देंगे। देन नेक्स्ट पॉइंट इज डायरेक्टिंग द एम्प्लॉयज, कि किस तरह से वो वे में वो वर्क करना है, हम उनको मोटिवेट भी करेंगे वर्क करने के लिए। देन कंट्रोलिंग। तो मैनेजमेंट एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है, ये नेवर एंडिंग प्रोसेस है। ऑल द फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट आर परफॉर्म्ड बाय कंटिन्यूअसली। नेक्स्ट पॉइंट, management is a group activity. Management always refer to a group activity, involve manager activities. The management function cannot be performed in isolation. Each individual perform his her role, her status and department. Then the only management of function can be executed. Even the result of management affect every individual and every department of the nation. So it always refers to a group effort and not the individual. आप जानते हैं कि मैनेजमेंट जो है वो ग्रुप ऑफ पीपल है, तो इट्स फोकस ऑन ग्रुप एफर्ट। सिर्फ इंडिविजुअल एफर्ट्स करना ही मैनेजमेंट नहीं है। अगर हमारे एम्प्लॉय अच्छे काम, अगर हमारे आज बिजनेस में एम्प्लॉयज का काम करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि वो बेटर वे में वर्क करें। अगर हम अपने ऑर्गेनाइजेशन को बेटर वे में जाना चाहते हैं तो हमें ग्रुप एफर्ट करने पड़ेंगे। हमें हर चीज की हेल्प से, ग्रुप एफर्ट से ही वर्क करना पड़ेगा। कैसे? हमें अपने टास्क को फॉलो करना है, तो हमें रिजल्ट अगर हमें हमें लाने हैं तो हमें सिर्फ इंडिविजुअल वर्क फोकस ही करना है, हमें ग्रुप एक्टिविटी फोकस करना है। हम सबको मिलके अपने वर्क को फॉलो करते हुए मैनेजर एक्टिविटी को फुलफिल करना है, चाहे वो एम्प्लॉयज हो चाहे वो एम्प्लॉयर हो। ओके, 6 point is management is a dynamic function. Management has to make change in goal, objective and other activity according to the changing talking place environment. मैनेजमेंट हर जगह है, चाहे वो एनवायरनमेंट एक्सटर्नल हो चाहे वो एनवायरनमेंट इंटरनल हो। एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से होता है जैसे सोशल, इकोनॉमिक, टेक्निकल, पॉलिटिकल एनवायरनमेंट इज अ ग्रेट इन्फ्लुएंस ऑन द मैनेजमेंट। आप जानते हैं हमारे पॉलिटिकल सोशल एनवायरनमेंट है, हमें सोसाइटी में रहकर वर्क करना है, हमें सोसाइटी में रहकर बिजनेस करना है, तो हमें एनवायरमेंटल नेचर्स को फॉलो करना पड़ेगा। हमें एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के थ्रू सोशल इकोनॉमिक फैक्टर्स को लेते भी हमें वर्क करना पड़ेगा, तभी हम अपने टास्क को अचीव कर सकते हैं। 7 पॉइंट इज मैनेजमेंट इंटेंजिबल है, जो हमें इंटेंजिबल मीन जो हमें दिखता नहीं है। we can't see management function cannot be physically seen but its presence can be felt। हम मैनेजमेंट फंक्शन को
देख नहीं सकते लेकिन हम फील कर सकते हैं। आप जानते हैं बड़ी से बड़ी ऑर्गेनाइजेशन होगी, उसके फंक्शन को हम फील कर सकते हैं कि किस तरह से वो बेटर वे में प्रभाव कर रही है। द प्रेजेंस ऑफ मैनेजमेंट कैन बी फेल्ड बाय सीइंग द ऑर्डिनेंस एंड कोऑर्डिनेशन इन द वर्किंग एनवायरनमेंट। इट इज easier to feel the presence of management to lead a chaos and confusion in the organization। आप जानते हैं जो हर मैनेजमेंट हर एक ऑर्गेनाइजेशन में टीम वर्क होना जरूरी है, जो एफर्ट जरूरी है। आज जो सेलर टीम है उनकी अलग वर्क है, आज जो मैन्युफैक्चरिंग टीम है उनकी अलग वर्क है। तो जो मैन्युफैक्चरिंग एंड सेलर्स को कोऑर्डिनेट करके ही एक टास्क कंप्लीट करना है और उन्हें ऐसे एनवायरनमेंट फॉलो करना है जो बिजनेस के लिए क्या हो, हेल्दी एनवायरनमेंट। फॉर एग्जांपल, if the inventory of finished product is increasing day by day, it clearly indicates mismanagement of for making marketing and sale। अगर हमारी इन्वेंट्री जो है, जो हमारे फिनिश्ड गुड्स हैं वो हमारे डे बाय डे इंक्रीज हो जा रहे हैं, लेकिन हमारी जो स्टॉक है, रिमेनिंग स्टॉक में हम अपने गुड्स को सेल नहीं कर पा रहे हैं, तो वो कहाँ पॉइंट गलती किसकी है, हमारे किसी हैंड पे गलती हो रही है, चाहे वो सेलर की हैंड पे हो रही है, चाहे वो मैन्युफैक्चरर हैंड पे हो रही है। तो मैनेजमेंट इज इंटेंजिबल। नेक्स्ट स्लाइड। ऑब्जेक्टिव ऑफ मैनेजमेंट। ऑर्गेनाइजेशन दे आर थ्री, हमारे मैनेजमेंट की थ्री ऑब्जेक्टिव हैं। फर्स्ट ऑर्गेनाइजेशनल, सेकंड इज सोशल एंड थर्ड इज पर्सनल। ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव ऑफ मैनेजमेंट में सर्वाइवल, ग्रोथ एंड प्रॉफिट। सोशल में क्वालिटी प्रोडक्ट। मैं इन पॉइंट्स को पहले आपको एक्सप्लेन करना चाहूंगी। फर्स्ट इज ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव ऑफ मैनेजमेंट। आप जानते हैं हर ऑर्गेनाइजेशन में सबसे पहला पॉइंट क्या है, सर्वाइव करना। अगर आप चाहते हैं कि मैं बिजनेस में मेरी ग्रोथ हो, तो वहां पर हमारा सर्वाइवल होना बहुत जरूरी है। तो बेसिक पर्पज हमारा मैनेजमेंट का जो है वो सर्वाइवल है। द बेसिक पर्पज ऑफ एवरी ऑर्गेनाइजेशन इज टू सर्वाइव एंड एक्सिस्ट इन द कॉम्पिटिटिव मार्केट। आप जानते हैं मार्केटिंग में काफी सारी कंपनीज है, काफी सारे सेलर्स हैं, काफी सारे बायर्स हैं। हमें अपने प्रोडक्ट्स, हमारे अपने मार्केट को सर्वाइव रखना है for a long period of time. It is possible only when it is able to it is it is able to when we able to convert reduce our cost. Okay. Second point is profit. The most important objective of every organization, हम अगर survive करते हैं, next आती है हमारी profit के ऊपर। The most important objective of every organization is to earning adequate amount of profit. Profit is essential for survival, growth, expansion of business. Profit is a reward of business प्रॉफिट। सर्वाइवल हमारा, अगर हम ऑर्गेनाइजेशन में सर्वाइव कर रहे हैं तो नेक्स्ट हम हमारा करेंगे हम प्रॉफिट। हमने अगर प्रॉफिट अचीव कर लिया तो आगे हमारी ग्रोथ होना तो निश्चित है। ग्रोथ, business organization must grow and expand the activities. The success of any organization is measured by the growth rate, measured in terms of sales, number of branches। अगर हमारी ग्रोथ कैसे मैनेज करेंगे, नंबर ऑफ प्रोडक्ट एंड नंबर ऑफ एम्प्लॉय। हम वो तब ऐसे करेंगे जो हमारी जो बिजनेस है, हम जो बिजनेस कर रहे हैं उसकी ब्रांचेस इंक्रीज हो गई, प्रोडक्ट इंक्रीज हो गए, तो निश्चित हमारी ग्रोथ है, हम मार्केट में ग्रोथ पा चुके हैं। ओके। नेक्स्ट पॉइंट इज हमारा जो सेकंड ऑब्जेक्टिव है मैनेजमेंट का, वो क्या है, सोसाइटी क्या है, वो social objective of business. Any task of activities organization which bring benefit to society. For examples, we can see environment, quality product, etc. These points are quality products, reasonable price। हमें अपने जो मैनेजमेंट में हमें जो बिजनेस करना है वो सोसाइटी को देखते हुए करना है, तभी हमें टास्क को अचीव कर सकते हैं। हमें सोशल और हेल्दी एनवायरनमेंट देख के बिजनेस को अचीव करना है। पॉइंट्स आर, फर्स्ट पॉइंट इज क्वालिटी प्रोडक्ट। हमें जो हम मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं वो प्रोडक्ट कैसा होना चाहिए, हमसे क्वालिटी होनी चाहिए बेस्ट बेस्ट। सेकंड इज प्राइस होनी रीजनेबल, हम रिजनेबल प्राइस होनी चाहिए। हमें कस्टमर्स की नीड्स को फोकस करते हुए, कस्टमर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हुए हमें अपनी प्राइस डिसाइड करना है। ओके। सेकंड थर्ड पॉइंट से एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी, हमें अपने एम्प्लॉयज को हमें अपने मार्केट में एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी को बेहतर करना है। अगर हम अपनी काफी जनों को जॉब्स एम्प्लॉयमेंट देते हैं, उससे भी हमारे मार्केट में हम अपनी ग्रोथ को अचीव कर सकते हैं। इकोनॉमिक वेल्थ, सेकंड पॉइंट, अगर हम एम्प्लॉयमेंट देंगे तो इकोनॉमिक वेल्थ इस कंपल्सरी। इकोनॉमिक वेल्थ हमारी इंक्रीज कैसे होगी, जब हम सोसाइटी के मेजर को लेते हुए हम बिजनेस करेंगे। एजुकेशनल, हेल्थ, वोकेशनल ट्रेनिंग प्रोग्राम फॉर न्यू कमर्स। इको फ्रेंडली मेथड ऑफ प्रोडक्शन, हमें अपने एनवायरनमेंट फ्रेंडली मेथड पर प्रोडक्शन करना है। हमें अपने एनवायरनमेंट को
हेल्दी एनवायरनमेंट देते हुए बिजनेस करना है। वी कैन सेव एनवायरनमेंट, हमें कोई ऐसी फॉर एग्जांपल हमें आज हम बिजनेस कर रहे हैं और हमारे बिजनेस से कोई एनवायरनमेंट हार्म हो रहा है, मींस पॉल्यूशन, तो हमारा बिजनेस करना बेटर नहीं है। हमें हमारा मेन ऑब्जेक्टिव क्या है बिजनेस का, जो हमारा मेन ऑब्जेक्टिव मैनेजमेंट का है वो क्या है, सोशल ऑब्जेक्टिव है कि हम सोसाइटी के रहते हुए बिजनेस करना है, सोसाइटी को देखते हुए हमें बिजनेस करना है। वी एग्जांपल सेव एनवायरनमेंट एंड क्वालिटी प्रोडक्ट एक्सेट्रा। नेक्स्ट पॉइंट, पर्सनल ऑब्जेक्टिव मैनेजमेंट। हमारा पर्सनल ऑब्जेक्टिव क्या है कि हम अपने, वो हमारे किससे आता है, हमारे पर्सनल ऑब्जेक्टिव हमारा मेजर करता है हमारे एम्प्लॉयज के ऊपर। हम अपने जो हमारे वर्किंग एम्प्लॉयज हैं उनकी सैलरी, फर्स्ट पॉइंट इज एडिक्वेट सैलरी, एनी टास्क और एक्टिविटीज ऑर्गेनाइजेशन फॉर इट एम्प्लॉयज वेलफेयर, एग्जांपल ट्रेनिंग ऑफ एम्प्लॉयज, educational activities, employees opening and school for children of employees। मीन्स हमारा फोकस कहाँ होना चाहिए, हमारी एम्प्लॉयज की ग्रोथ पे। अगर हमने आज बिजनेस कर रहे हैं हम अपने एम्प्लॉयज की तो अटेंड नहीं कर रहे तो हमारा बिजनेस वो किसी काम का नहीं। मीन्स हमने उनके लिए जो पॉइंट डिसाइड करने हैं वो कौन से हैं, एडुकेट सैलरी हमें देनी है उनको, जो एम्प्लॉय जिस तरह से वर्क कर रहा है उसकी एडुकेट सैलरी होनी चाहिए, मीन्स उसको पूरी सैलरी मिले जिस तरह वो काम कर रहा है। सेकंड, गुड वर्किंग कंडीशन, उसका जो वर्किंग कंडीशन होनी चाहिए, मीन जो हाँ वो जिस एनवायरमेंट में वर्क कर रहा है वो हेल्दी एनवायरमेंट होनी चाहिए, हेल्दी है। ये नहीं कि आप उस पे किसी वर्कर्स को बहुत ही प्रेशराइज करके आप उससे वर्क करवा रहे हो, उनको हमें गुड वर्किंग एनवायरमेंट देना है। थर्ड पॉइंट इज पीयर रिकग्निशन, हमें अपने एम्प्लॉयज के लिए ट्रेनिंग प्रोग्राम, उनके लिए हेल्थ ट्रेनिंग प्रोग्राम, उनकी इंक्रीमेंट ऑप्शंस को भी हमें फॉलो करते हुए बिजनेस करना है। नेक्स्ट पॉइंट है ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट ऑफ एम्प्लॉयज, हमें हर एम्प्लॉयज को ट्रेनिंग देनी है जिससे वो आगे और अच्छे वर्क करें, जिससे हम अपने ऑर्गेनाइजेशन गोल को अचीव करें। उनका डेवलपमेंट तभी होगा जब उनकी ट्रेनिंग बेटर होगी, एम्प्लॉयज का डेवलपमेंट तभी होगा जब उनकी ट्रेनिंग, हम जो ऑर्गेनाइजेशन हम ट्रेनिंग हम दे रहे हैं वो बेटर वे में होगी। सेकंड इज लास्ट पॉइंट है सोशल ऑर्गेनाइजेशन, हमें उनकी सोसाइटी में रहते हुए उनकी पहचान बनानी है। कैसे, अब हम अपने एम्प्लॉयज के लिए हम बहुत चीजें कर सकते हैं, जो हमारे वर्किंग एम्प्लॉयज हैं, जो चिल्ड्रंस हैं, उनके लिए हम न्यू स्कूल ओपन कर सकते हैं। उनके लिए जो आप देखते हैं, आप फॉर एग्जाम्पल आज ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जहाँ पर बच्चों के लिए भी क्रैच है ओपन हुई है, एम्प्लॉयज जो जॉब करती हैं वर्किंग वुमेन, उनके लिए काफी ज्यादा जो मेजर पॉइंट जो उनका लैग पर आता है वो चिल्ड्रन सेफ्टी है। तो हमने अपने ऑर्गेनाइजेशन में जो बेसिक जो चिल्ड्रन क्रच ओपन करे हुई है, क्रैच में चिल्ड्रन रहते हैं और एम्प्लॉयमेंट जो एम्प्लॉयज हैं वो इजिली वहाँ वर्क कर सकते हैं। तो हमें उनको एक अच्छा एनवायरमेंट देना है। जो मैंने मेन पॉइंट इसमें जो एक एक्टिविटी शो करी है एग्जाम्पल के अंदर, वो ओपनिंग क्रैच एंड स्कूल फॉर चिल्ड्रन ऑफ एम्प्लॉयज। हम अपने इसी वे में हम अपने एम्प्लॉयज को मोटिवेट कर सकते हैं। अगर एम्प्लॉय मोटिवेट रहेगा तो वो अपनी बिजनेस में एक अच्छी ग्रोथ हम अचीव कर सकते हैं। तो ये मेन, दिस इज द मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ बिजनेस व्हिच आई डिस्कस विद दिस पॉइंट। First is organizational objective, second is social objective, and next is personal objective. And this point is more important in any organization. So in this slide, I explained you about the picture of management, culture of management. I hope you understand. And if you have any comments, any doubt, you can share me and write your comments on my comment box. Thank you, and thank you.